अगली खबर का रुख करेंगे। खबर है जिला कुल्लू से, जहां पर जिला प्रशासन द्वारा पर्यटन सीजन को लेकर तैयारियां मुकम्मल की जा रही है। जिले भर में क्षतिग्रस्त सड़कों को दुरुस्त करने के लिए कार्य प्रगति पर है। वहीं जिला प्रशासन की तरफ से सुरक्षा और सुचारू यातायात के मद्देनजर 150 होमगार्ड के जवान भी तैनात किए जा रहे हैं। उपायुक्त कुल्लू तोरल एस रवीश ने कहा कि कुल्लू मनाली में पर्यटन सीजन को लेकर जिला प्रशासन पूरी तरह से तैयारियों में जुटा है। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय राजमार्ग और अन्य सड़कों को जल्द दुरुस्त करने के लिए निर्देश जारी कर दिए गए हैं। फिलहाल पर्यटकों को गुलाब तक जाने की अनुमति प्रदान की गई है और प्रसिद्ध पर्यटन स्थल रोहतांग दर्रे को लोगों की आवाजाही के लिए 30 अप्रैल तक बहाल करने का प्रयास किया जा रहा है।